Welcome to my dear students of entrepreneurship of class 12th. Today our topic is market assessment or marketing assessment. It is the subtopic of managing market or marketing management. Before discussing this topic, market assessment, we must know what is meant by the term market. So let's first discuss market. The term market, it has been defined by various writers in different ways. From our own point of view, we may discuss it that it is a place where buyers and sellers exchange goods and services and values. The place where buyers and sellers exchange goods and services. And values, or where buyers and sellers exchange goods and services for money value. In other words, we can say it is a place where sellers exchange their goods, sellers and buyers. These are two groups of people in the market. So market is the place where sellers exchange their goods and services and buyers exchange their money. देखिए सीधी सी बात है, जब हम मार्केट में चले जाते हैं वहां हम दो किस्म के लोग देखते हैं, एक ग्रुप होता है सेलर्स का और दूसरा ग्रुप होता है बायर्स का। बायर्स के पास क्या होता है और सेलर्स के पास क्या होता है? बायर्स पजेस मनी व्हेयरएज सेलर्स पजेस गुड्स एंड सर्विसेज। सो सेलर्स एक्सचेंज गुड्स एंड सर्विसेज व्हेयरएज बायर्स एक्सचेंज मनी। गुड्स एंड सर्विसेज फॉर व्हाट एंड मनी फॉर व्हाट? दीज सेलर्स एक्सचेंज गुड्स एंड सर्विसेज फॉर मनी and buyers exchange money for goods and services. They utilize their money to get the goods and services, and they consume goods and services by selling to buyers and achieve money from them. We have few more meanings here. By this term, we mean that it is a place where there is a huge gathering of people. Huge gathering. Gathering of people means a very good number of buyers and sellers. Market is the place where there is a huge gathering of buyers and sellers, where there is a huge gathering of people with a view to purchase and sell goods and services. It is also the place where there is a good number of competitors, or where there is competition among sellers. Where there is competition among the entrepreneurs. This is what we learn from our today's topic, that is market. And we are going to discuss another term here, which is our today's topic, that is market assessment. Let us discuss market assessment now.
So far as this market assessment is concerned, it is the process of systematic gathering. Systematic gathering. अभी मैंने आपको बताया कि market is the place where there is huge gathering. But market assessment is the systematic assessment of the process of a systematic gathering. Not only this, but a process of recording. It is the process of gathering, the process of recording, process of analyzing the information. The information. देखिए हमारे पास मार्केट असेसमेंट के लिए कंसर्न डिपार्टमेंट्स होते हैं, मार्केटिंग ऑफिसर्स होते हैं, इंस्पेक्टर्स होते हैं, या एडमिनिस्ट्रेशन के बाकी लोग होते हैं, या एक विंग होती है असेसमेंट के लिए जो असेस करती है मार्केट की सिचुएशन क्या है. तो वहां देखा जाता है कि जो मार्केट में कितनी गैदरिंग है, आज मार्केट में ये क्या है, प्राइस रेट क्या है, सप्लाई क्या है, डिमांड क्या है, इन सभी चीजों को एनालाइज किया जाता है, रिकॉर्ड किया जाता है. और ये एनालाइजिंग जो हम एनालिसिस जो होती है, इसकी इंफॉर्मेशन दी जाती है कंसर्न डिपार्टमेंट को. तो सो हम कह सकते हैं कि मार्केटिंग असेसमेंट जो है, दिस इज द सिस्टमेटिक गैदरिंग रिकॉर्डिंग एनालाइजिंग द इंफॉर्मेशन About customers, competitors, sellers and buyers, and the market itself. Information analyze कर रहे हैं हम किसके मतलब customer के लिए, buyer, competitor, लेकिन market की analysis भी हम करते हैं. Competitors तो हैं market, लेकिन पूरे मार्केट की असेसमेंट करते हैं हम, पूरे मार्केट की इंफॉर्मेशन को एनालाइज करते हैं. इसको कहते हैं मार्केटिंग असेसमेंट. मार्केटिंग असेसमेंट हमें हेल्प भी कर सकती है किस चीज में. मार्केटिंग असेसमेंट कैन हेल्प टू क्रिएट बिजनेस प्लान. बिजनेस प्लान क्रिएट करने में मदद देती है हमें मार्केटिंग असेसमेंट. और किस चीज में हेल्प करती है, इट कैन हेल्प अस to launch new products. देखिए जब assessment होती है तो हमें पता चलता है, information मिलती है कि market में कौन सी क्या situation है, कौन से products इस वक्त market में ज्यादा है, लेकिन किस चीज की need है, but which commodities, which products are much more required in the market but are in a short this quantity. उनकी तादाद कम है, लिमिटेड क्वांटिटी है वहां पर, और हम उसी प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं जो हमें असेसमेंट की से पता चलता है. यानी असेसमेंट हमें हेल्प करती है टू लॉन्च न्यू प्रोडक्ट्स. वही प्रोडक्ट्स हम लॉन्च करेंगे जिनकी कस्टमर्स को रिक्वायरमेंट है ज्यादा. उसके अलावा ये हमें और एक हेल्प कर सकती है, बिजनेस प्लान टू क्रिएट बिजनेस प्लान टू लॉन्च न्यू प्रोडक्ट्स, to identify or to modify existing products. जो products हैं market में लेकिन वो outdated हैं, out of fashion हैं, उनको modify किया जाए. For example, dress material है, clothes हैं, dresses हैं, लेकिन वो out of fashion हैं, outdated हैं, उनकी जगह हम change उनको modify करते हैं. इस नए फैशन के मुताबिक नए ड्रेसेस लाएगी, या गाड़ियां जो हैं वो पुरानी हो गई हैं उनको मॉडिफाई किया जाए तो मार्केट में नई गाड़ियां लाई जाए. इसी तरीके से बहुत सारे प्रोडक्ट्स जो हैं उनको मॉडिफाई किया जाए. और टू आइडेंटिफाई विच प्रोडक्ट्स टू बी लॉन्च्ड, हमें ये प्रोडक्ट न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करने में हेल्प करता है मार्केटिंग असेसमेंट, लेकिन ये हमें आइडेंटिफाई करना है. आइडेंटिफाई कैसे होगा, थ्रू मार्केटिंग असेसमेंट. इन प्रोडक्ट्स को हमें आइडेंटिफाई भी करना है. सो मार्केटिंग असेसमेंट हेल्प्स अस
in creating new business plans, in launching new products, modifying existing products, and identifying very good products which must be launched to earn more and more products, these profits. This can also help us in expansion of into new markets. यानी expansion of new markets. हमें कई और markets बढ़ाने हैं, किसी और जगह कौन कौन सी दुकानें खोलनी है, कौन कौन सी companies खोल, कौन कौन सी firms खोलनी है, कैसे कैसे products launch करने हैं, किस लेकिन location हमें ढूंढनी है. Expansion of new markets. अगर मार्केट चल रहा है एक जगह तो दूसरी जगह मार्केट बनाना है, नए मार्केट खोलने हैं, तो इनको इनकी एक्सपेंशन में हमें मार्केट एसेसमेंट हेल्प कर सकता है. द एम ऑफ मार्केट एसेसमेंट, ऑब्जेक्टिव इसका जो है, एम ऑफ मार्केट एसेसमेंट इज टू असिस्ट, टू गाइड द एंटरप्रेन्योर to make better decisions to improve marketing of new products. देखिए हमें जो entrepreneur होता है उसको decision making power होना चाहिए. ये decision making power बढ़ाने में assist करता है, guide करता है marketing assessment किसको, entrepreneur को, to make better decisions किसके लिए, to improve the marketing of new products. जो new products हैं इनकी हमें marketing करनी है, तो उस मार्केटिंग को इम्प्रूव करने के लिए जो डिसीजन मेकिंग पावर होना चाहिए एक एंटरप्रेन्योर में, वो हमें उसके लिए गाइड करता है मार्केटिंग असेसमेंट. लिहाजा हम न्यू प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग कर सकते हैं इसकी वजह से, इसके हेल्प से. और एक मेन पॉइंट जो है इसमें वो है फंक्शन है, ये मार्केटिंग असेसमेंट एक फंक्शन भी है. मार्केटिंग असेसमेंट जो है दिस इज अ फंक्शन, फंक्शन है ये. कैसे है फंक्शन? दिस इज द फंक्शन विच लिंक्स द कस्टमर्स टू द एंटरप्रेन्योर थ्रू इंफॉर्मेशन. कस्टमर को लिंक करता है एंटरप्रेन्योर के साथ किसके जरिए, थ्रू इंफॉर्मेशन. विच इंफॉर्मेशन? विच इज गिवन बाय द असेसमेंट. यानी एक रिलेशन मेंटेन होती है किसके दरमियान, कस्टमर और सेलर के दरमियान, कस्टमर और एंटरप्रेन्योर के दरमियान लिंक एक पैदा होती है. इसकी वजह से दिस बिकम्स द ब्रिज बिटवीन द एंटरप्रेन्योर एंड द कस्टमर. इट इज द फंक्शन विच आइडेंटिफाइज अपॉर्चुनिटीज एंड प्रॉब्लम्स. दिस मार्केट असेसमेंट इज द फंक्शन विच आइडेंटिफाइज अपॉर्चुनिटीज. What opportunities? Opportunities of the environment where we can launch the new products. Opportunities of environment where we can establish new business units. Opportunities of the environment where we can get more and more profits. And it can identify also the problems. With the help of assessment, the entrepreneur can find out the solution of these problems. First of all, the entrepreneur or the owner of the business can identify the problems through market assessment and later on can find out the solution of these problems. How he can solve the problems of the customers? By supplying goods on reasonable rates, quality goods, and removing outdated goods and modifying the outdated goods into the new style. And then it is also the function which generates and evaluates marketing actions. Yani market mein jo bhi jo harkat sakrat hote hain to unko mazenazar rakhte hue ये जनरेट कर सकते हैं नए नए मेथड्स जो मार्केट प्रॉफिट अचीविंग है. इट कैन जनरेट मार्केटिंग एक्शन, यानी मार्केटिंग किस
तरीके से करनी है, उसको इम्प्रूव कैसे करना है, ये जनरेट कर सकती है विद हेल्प ऑफ मार्केटिंग असेसमेंट। इट इज ऑल्सो द फंक्शन विच कैन मॉनिटर मार्केटिंग परफॉर्मेंस। जो मार्केट में लोग मार्केटिंग करते हैं या जो कंपनी के ब्रांच होते हैं या जो लोग काम करते हैं, एम्प्लॉयज हैं मार्केट में, उनकी असेसमेंट क्या है, उनको इसकी जो इनकी परफॉर्मेंस जो है उनको मॉनिटर करना, ये मॉनिटर करने वाली फंक्शन है मार्केट असेसमेंट। इन एडिशन टू दिस, मार्केट असेसमेंट कैन हेल्प द एंटरप्रेन्योर टू आइडेंटिफाई एंड सॉल्व द प्रॉब्लम। दैट मींस जो अभी मैंने बोला आपको, जो प्रॉब्लम्स होती है कस्टमर्स की, उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना। इट ऑल्सो हेल्प्स टू आइडेंटिफाई द अपॉर्चुनिटीज टू गेट द प्रॉफिट्स, अपॉर्चुनिटीज टू गेट बेनिफिट्स और प्रॉफिट्स, विच इज द मेन एम ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। सो माय डियर स्टूडेंट्स, आई थिंक इट्स एनफ फॉर टुडे। वी हैव डिस्कस्ड ब्रीफली दिस मार्केट असेसमेंट। होप यू वुड हैव अंडरस्टूड इट फुली, एंड ऑफवर्ड्स वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग एक्सेट्रा। टिल देन गुड बाय, थैंक यू।